Okay, so it's a file handling. And in a file handling, we have already discussed text file. Okay. And now the another type of file handling, that is your binary file. So binary file is a, in case you want to write something in the file, in the case of Python, binary file means your data will be in a non-readable format. It will be your data will be, if you want to see the data, data will be just like your machine file. It means if you want to read the data, that is with the help of script only, coding. Coding से आप read कर सकते हो. अगर आप file को text open करोगे, text जो file को जिसमें हमने data write किया, this is not in a readable format. So first of all, we are making a program. Make a program. To write data in a binary file. For this, first of all, import one module that is called Pickle. ठीक है, Pickle में आपके पास सारे के सारे functions define है. The functions which we use in binary, dump function है, और भी कई functions हैं, ठीक है? तो ये सारे के सारे functions कहाँ पे define है? In the Pickle module. Next is, you can write the data in the shape of record. तो record combination data या तो dictionary से बनता है या list से बनता है. तो आपने decide करना है कि you want to use dictionary or you want to use list. Suppose I am using a list. So here I am defining one function. ठीक है, function is insert record. I will declare one empty list student. आप क्योंकि अगर आपने एक ही रिकॉर्ड ऐड करना है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो. अगर मल्टीपल रिकॉर्ड करने हैं, हम यहाँ पे क्या करेंगे, इफ वी कॉल दिस फंक्शन अगेन एंड अगेन, इट मींस मल्टीपल डाटा कैन बी, मल्टीपल रिकॉर्ड कैन बी इंसर्टेड. ठीक है, फंक्शन बनाने का ये बेनिफिट है, मल्टीपल टाइम वी कैन कॉल द सेम फंक्शन. सो सपोज वी वांट टू ऐड, वन इज रोल नंबर. ठीक है, so roll number we know that it is of integer type, and why I want to get the input from keyboard, enter roll number. Next is I want to add name, input, enter name. Then I want to enter marks. So these are the three values in a record. अब अपने record कैसे बनाना है? देखिए इधर. Dictionary element is two equal to square bracket start rn comma name comma marks. Suppose you have inserted a row number 1 name abc marks 46, so yahan pe aa jayega 1 abc 46. Ab ek list hamare paas ready ho gayi. Now I want to add insert this list in the file. ठीक है, पर मैंने अभी तक यहाँ पे कोई file create नहीं की,
तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, एफ फाइल पॉइंटर ले लिया इज इक्वल टू ओपन, नेम ऑफ द फाइल इज माय डाटा डॉट डीएटी एंड आई वांट टू यूज इट इन अपेंड फॉर्मेट. अपेंड मींस एडिशनल डाटा विल बी एडेड, इट विल नॉट ओवरराइट द डाटा. बट हियर इज वन मिस्टेक, हु विल टेल व्हिच मिस्टेक इट इज. यहां पे एक देयर शुड बी वन चेंज. यस इश्पनीत, यस इट शुड बी सर आगे ए बी आना चाहिए सर, बाइनरी मोड. यस इट इज ए बाइनरी मोड, क्लियर, अपेंड इन बाइनरी फॉर्मेट. नाउ यू वांट टू ऐड दिस रिकॉर्ड इन द फाइल, तो आपने क्या करना है यहां पे, यू विल हैव टू यूज हियर pickle dot dump. Why we use pickle? क्योंकि dump function कहाँ पे define है, pickle module में, तो उसके लिए that's why we are using pickle dot dump. Okay? Now in this you will have to define first is dictionary जिसको हमने add कराना है, list comma, ठीक है. यहां पे आपने लेना है कि जो भी फाइल आपने क्रिएट ओपन की है अपेंड मोड में, ठीक है, उसका फाइल ऑब्जेक्ट एफ. इज इट क्लियर, ठीक है. तो इससे क्या होगा, पूरा एक रिकॉर्ड ऐड हो जाएगा. आफ्टर दैट वी विल हैव टू क्लोज द कनेक्शन. नाउ I am calling this function insert record. I am saving this file in the desktop. So new file my data.dat file will be automatically created in desktop. I am saving this file in desktop. File is binary one. ठीक है, नेम ऑफ द फाइल इज बाइनरी वन. आई सेव दिस. नाउ आई एम कॉलिंग दिस फाइल रन, रन मॉड्यूल. सो रोल नंबर वन, नेम एबीसी, मार्क्स 98. ओके, वन टाइम वन रिकॉर्ड. नेक्स्ट टाइम आई एम कॉलिंग दिस फाइल अगेन. What you can do here, you can put this function calling inside the loop, suppose five times. Okay, otherwise I am calling it again and again. Second time, rule number two, name and marks, and marks. Okay, data is added. I am closing this. And third time, I'm calling this function again. Rule number three. So three records I added. Clear? Coding is clear? Any doubt here? ठीक है, अब हमारे पास है कि हम चेक करते हैं कि हमने जो फाइल क्रिएट की थी माई डाटा डॉट डी ए टी, whether that file is in the desktop or not. So look at here, in desktop, I'm checking the my file. File name is my file. Here, look, my file, this is CSS file. My file dot txt, this is txt file. Per minute DAT file, DAT file. ये देखो माय डाटा, आई थिंक माय डाटा बनाई थी मैंने फाइल. आई एम चेकिंग दिस माय डाटा डॉट डीएटी. सो हियर इज माय डाटा डॉट डीएटी. क्लियर, आई एम ओपनिंग दिस फाइल इन नोटपैड. ये ऑलरेडी फाइल बनी हुई थी, दैट्स व्हाई इट इज इन अपेंड मोड. पहले वाला डाटा में कुछ और डाटा ऐड हो गया, ठीक है. ये डाटा था आपके पास,
So this is in a machine language. This is in the same format, it is saved in the hard disk. That's why it's a fast. Because this format may be hard disk, may in the same format we are viewing, we are checking. So that's why it's fast. But for reading it properly, we need script. Clear? So here we need a function to read this file. So here I am inserting one comment here because I have already added three records. Now I am going to read the file. So I am making here one function read record. Okay, create file object. Now mode will be RB. Clear? So RB mode means we are going to read the data. Now we will have to declare one empty dictionary, empty list or dictionary. जो भी आपने लिया है, आपने एक empty ले लिया है. Clear? Now in my file there are number of records, not a single record, multiple records. We need loop. So here loop will be little bit different. You will have to use it in try block. Try means in case there is no any mistake, try block will be implemented. If there is a mistake, there is an error, in that case except block will be implemented. ठीक है, आपने try यहाँ पे वर्ड यूज करना है, try, और इसके अंदर आपने लगाना है while true. True means जब तक उसको रिकॉर्ड मिलते रहेंगे. ठीक है, लूप चलता रहेगा. अब आपने जो stool लिया था, stool is equal to, ठीक है, pickle dot लोड. डंप फंक्शन यूज होता है फॉर राइटिंग द डाटा, लोड फंक्शन इज यूज फॉर रीडिंग द डाटा फ्रॉम द फाइल. ठीक है, फ्रॉम वी आर रीडिंग द डाटा, वी आर रीडिंग द डाटा फ्रॉम एफ. एफ इज रिप्रेजेंटिंग माई डाटा डॉट डी एटी फाइल, तो उसको रिप्रेजेंट कर रहा है. तो पूरा का पूरा रिकॉर्ड किसमें आ जाएगा, लिस्ट में आ गया. अब हमने अगर आप लिस्ट को डिस्प्ले कर दो यहां पर print stu. Okay, and in case there is any error, you will use except end of file error. End of file error means जब आप फाइल के एंड में पहुंच गए तो ऊपर वाला ब्लॉक फॉल्स हो जाएगा. आप कहां पे आ जाओगे, एक्सेप्ट में. उस केस में आपने क्या करना है, simply close the file. Clear? So this is a function and I am going to call this function read record. Run module. Here is a one error. File and bit of reason is this is it your local. ठीक है, this is not a global. अगर मैंने F को global declare किया होता तो यहाँ पे problem होनी थी. ये इसका local है file. ठीक है, ये इसका अपना है. So there will be no any error. अरे यहाँ पे आ रही है, हम check कर लेते हैं इसमें. In the meantime, type this coding बेटा. क्योंकि ये मैच कर लेता हूँ, इसमें error. आप coding को type करो बेटा.
एक मिनट, पता है क्या मुझे मुझे लग रहा, पता है प्रॉब्लम क्या थी, मैं बताता हूँ। यार पता क्यों आ रही है, हमने वो उस फाइल में से डेटा डिलीट किया था ना, खुद ही डेटा डिलीट किया था, कुछ लाइन ऑटोमेटिकली आई हुई थी। रीजन ये हो सकता है, मैं ऐसे करता हूँ, आपका हो गया मतलब एग्जीक्यूट हो रहा है, एग्जीक्यूट हो रहा है, ऐसे करते हैं हम इसको हैश लगा देते हैं, फंक्शन नीचे रीड रिकॉर्ड किया होता था, ठीक है। इसको इंसर्ट वाला हम क्या करते हैं, फाइल कोई और बना लेते हैं, ऑलरेडी फाइल बनी हुई थी ना, इसलिए आई एम क्रिएटिंग माई डाटा वन, हियर माई डाटा वन, आई एम रनिंग दिस, again I am going to add three records, now I am going to read the records, look at here, that is ticket। तो अब आपके पास है 1 ABC 89, ये लिस्ट के फॉर्मेट में है, लुक वाइज ये बहुत अच्छा नहीं देखने में लग रहा है, ठीक है। तो अगर आपने इसको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर दी है, ठीक है, ये देखो 1, ये लुक इसकी अच्छी नहीं आ रही इसकी, ठीक है। इफ यू वांट टू डू सम फॉर्मेटिंग हियर, हाउ यू कैन डू दिस, लुक एट हियर, आई एम यूजिंग हियर प्रिंट, वी नो दैट की लिस्ट के जो फर्स्ट एलिमेंट है दैट इज इन जीरो लोकेशन, ऐसे होता है ना। तो हम यहाँ पे क्या लेते हैं, पहले हमारे पास था नेम, ठीक है, नहीं रोल नंबर था, पहले रोल नंबर, ठीक है, इन कॉमा 20, रोल नंबर डिस्प्ले हो जाएगा, देन वी विल टेक नेम, और हमने डिस्प्ले करना है 21 में नेम है, एंड देन मार्क्स That is in 2, ठीक है। अब हम इसको रन करते हैं, 2 S, ये स्पेलिंग हमने गलत कर दी कहीं पे, S T R, सर फॉर्मेटिंग, सर कोड में सिर्फ ये डिस्प्ले किया बेटा, यहाँ पे पहले हमने इस 2 को डिस्प्ले कर रहे थे, अब 20 बेटा, वो हमने पहले जो बाइनरी फाइल बनाई थी ना उसमें ऑलरेडी कुछ डाटा था, हमने उस डाटा को डिलीट कर दिया, वो फाइल होगी करप्ट, ठीक है, फिर से हमने फिर से फाइल क्रिएट की। अब थर्ड है, यहाँ पे तो सारे रिकॉर्ड आ रहे हैं, इफ यू वॉन्ट टू सर्च द रिकॉर्ड, ठीक है, तो सर्चिंग, ये आपका छोटा सा प्रोजेक्ट वर्क ही हो रहा है बेटा, आपका बन रहा है, ठीक है। हम लास्ट में क्या कर सकते हैं, वी विल क्रिएट मेन्यू बेस्ड, वहां पे हम लूप लगा देंगे, हम करेंगे चॉइस 1 फॉर इंसर्ट द डाटा, चॉइस 2 फॉर डिस्प्लेइंग द डाटा, चॉइस 3 फॉर सर्च, ठीक है। तो वी आर गोइंग टू क्रिएट अनदर फंक्शन, दैट फंक्शन इज सर्च रिकॉर्ड, okay, for searching a record, first of all we will get the input from the user, the roll number he want to search, okay, so I take one variable r int input, enter the roll number to be searched, यूजर विल एंटर वन रोल नंबर, ठीक है। अब हमने रिकॉर्ड तभी डिस्प्ले कराने हैं अगर हमारे पास, यस स्टूडेंट टेल मी कंडीशन क्या लगेगी, इफ रोल नंबर किसमें है, 20 में, ठीक है, इफ 20
double equal to R. R is the input we are getting from the user. ठीक है, उसके साथ अगर मैच कर गया तभी हमने डिस्प्ले कराना, अदरवाइज हमने डिस्प्ले नहीं कराना. क्लियर? तो नाउ वी आर कॉलिंग दिस फंक्शन दैट इज सर्च रिकॉर्ड. आई एम कॉलिंग दिस फंक्शन. So there is a one message. Enter the roll number to be searched. I enter here 2. Look at here. Roll number. इसमें roll number 2 में पर यहाँ पे गलत हो रहा है. Search में ABC 89. ये तो roll number 1 का है. हमें roll number 2 search करना है. Searching is wrong. I'm checking. Oh, here is mistake. नहीं ये तो ठीक है. 012 ही था ना हमारे पास. ये तो ठीक है. ऐसे करते हैं, मैंने एक रिकॉर्ड को डिस्प्ले भी करते हैं. प्रिंट अब ठीक आ रहा है. इसमें कैसे कर चलो फिर से रन करके देखते हैं. रोल नंबर 2 MNU मार्क्स 98. ये तब तक रिकॉर्ड आपको पहले ऐसे करते हैं, सारे रिकॉर्ड डिस्प्ले भी करते हैं फिर सर्च करते हैं. उसके लिए हमें ये हटाना पड़ेगा. First, we display all the records. Then searching starts. Enter the roll number to be searched. I type here 2. 2 mein hai MNO or 98. ठीक है. This is okay. So, this is your logic. Implement this. Online students, any doubt, beta? Online students, tomorrow there will be a offline practical period. In this that period, we will discuss binary file program and next type of your file handling program is CSV, comma separated value. We will discuss here. Yes, Manreek, any doubt here? Clear? Implement हो गया? Okay, अब हम इसको क्या करते हैं? थोड़ा सा देखने में ना हमारा जो प्रोग्राम है वो लुक वाइज अच्छा नहीं है. ठीक है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेते हैं चॉइस सी एच. वी आर टेकिंग वेरिएबल, इट्स वाइल. ओके, वाइल सी एच इक्वल टू स्मॉल वाई और सी एच डबल इक्वल टू कैपिटल वाई. ठीक है,
तो लूप कंटिन्यू तब तक होगा इफ वैल्यू सीएच इज वाई. वी आर प्रिंटिंग हियर वन मैसेज एंटर वन फॉर इंसर्टिंग न्यू रिकॉर्ड प्रिंट press 2 for enter 2 for displaying all records enter 3 for searching a record. ठीक है. नाउ वी आई एम टेकिंग वन वेरिएबल चॉइस एंड हियर इंट इनपुट एंटर योर चॉइस यूजर विल बी एंटर वन और टू और थ्री. इफ चॉइस डबल इक्वल टू वन. ओके बेटा अगर वन है तो हमने कौन सा फंक्शन कॉल करना है? इंसर्ट रिकॉर्ड. इसको कॉल कर ले. एलिफ चॉइस डबल इक्वल टू टू. टू का मतलब है डिस्प्ले ऑल द रिकॉर्ड्स. तो रीड रिकॉर्ड फंक्शन हमने कॉल कर लिया. Elif choice equal to 3. हमने third function search record call करना है. But in case user entered any other number, print wrong input. Now loop is closed here. Okay. Now we will get one input whether he or she want to continue this program. Loop को फिर से चलाना है कि नहीं चलाना. तो यहाँ पे choice sorry ch double ch input continue. The user will enter in Y or N. ठीक है. अगर Y press होगा तो loop फिर से चलेगा. Otherwise loop क्या हो जाएगा? Break. ठीक है. तो हम इस program को चला रहे हैं. I'm running this program. Here is choice double equal to ये problem समझ के आ रही है. ये indentation की problem हो गई आपसे. Invalid syntax. Choice हमने variable कौन सा लिया है? Choice लिया हुआ. यहाँ पे देखो ये common problem है कि जब आप typecasting करते हो तो input के साथ एक और This is a very common problem. So enter your choice. I enter one. Okay. I have added three records. Now I'm going to add record number four. Marks. Now there is choice. Continue. Why? Displaying all record. देखो record number 1, 2, 3, 4 आ गया यहाँ पे. Now
3, सर्चिंग ये चॉइस 3, कौन सा रोल नंबर सर्च करना है 3 को, यस रोल नंबर 3, नेम एक्स वाई जेड और मार्क्स 56, ठीक है. इफ आई प्रेस एन और एनी अदर की, प्रोग्राम विल बी टर्मिनेटेड. This is a small projector, you can say, mini projector. Say. And I used the very simple coding here. कहीं भी मैंने कोई extra चीजें यहाँ पे use नहीं की. अब इसमें बहुत सी चीजें हो सकती थी. जैसे suppose आप roll number search कर रहे हो, roll number match नहीं कर रहा, फिर message नहीं आएगा ना अगर आपका roll number नहीं है, तो वो message भी आना चाहिए. जैसे okay, online students, I am going to close the meeting. Take care. Bye, bye.